दूसरा इतना खराब कैसे मार दिया? Awesome. Thanks. Thank you. खत्म हो गया ना? ना ना है। Awesome. Wait. Okay. बहुत बंदा भैया, बहुत बंदा। आप जिस साइड है उधर। Awesome. Impressive. और है क्या? हाँ हाँ हाँ, बंदा है यहाँ पे। Watch out. Watch out. तीन बंदा, तीन। प्रदीप, ये आप जो कर रहे हैं ना, वो बिल्कुल ही मत कीजिएगा। प्रदीप, या फिर से हो रहा, फिर से हो रहा हो। यहाँ से मारना बनेगा। हाँ कसम। कहाँ से था ही भैया? और सामने बंदा, सामने बंदा देखो, सामने बंदा। मेरा मार्क देखो। हाँ, उधर इधर इधर इधर। Watch out. मारो मारो। Help. अरे यार, कितना गंदा सीन हो गया। भैया मेरे को कवर देना, बस कवर देना। मैं हेल्थ ले लूँ। इसको ही तो मारे थे साला। इसको नॉक किए थे थोड़ी देर पहले, जो आपको नॉक किया था। बेचारा उल्फ बना था, उल्फ बन के खड़ा है वहाँ चुपचाप। भैया कवर देखिएगा, बंदा ना हो बस। पीछे साइड सामने स्मोक हुआ है। बंदा है इस घर में। Watch out. सुनिए, तीन बंदा बचा ही लो। तीन बंदा बचा है। मतलब खतरनाक जगह चढ़े हैं तो। आजा आजा। रुके रुके। हाँ भैया, एकदम खतरनाक टाइम पे एकदम बूम नॉक, बूम नॉक। और चलिए, एक भाई एक बचा गया।
उसी में है ना। अरे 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 भाई अरे अरे पर मारो मारो, डैमेज है, पूरा डैमेज है। अरे छी यार, मैंने उसको इतना मारा यार, वो मरा कैसे नहीं? जाओ जाओ, डैमेज है पूरा, डूब जाओ, कुछ मत सोचो, होगा होगा नहीं होगा। कूद गया बाहर, कूदा, मारो मारो। साहब मेरे को पता था जी, हेल्प से मारो, मार मार उसके पास। Awesome. वो जो दिल टूटा हुआ दिख रहा था ना, उसके पास ऑटो रिवाइव, ऑटो रिवाइव We're the best. थोड़ा चेंज कर दिया है। इसका दिल वो टूटा नहीं, हुआ हम सोचे हुआ हो जाने दो उसके बाद। वो इसका डांस, हाँ हो जाने